नंदिनी जी आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से बनाया है। शायरी की एक लाइन अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। सुबह में देखूं शाम में देखूं, सुबह में देखूं शाम में देखूं, तेरा प्यारा सा चेहरा मैं चांद में देखूं। तेरे हुस्न की क्या तारीफ करूं मैं, तेरे हुस्न की क्या तारीफ करूं मैं। तेरा चेहरा मैं सारे जहां में देखूं, तेरा चेहरा मैं सारे जहां में देखूं। आई लव यू जान, आई लव यू।